ये फोन एक दादाजी लाते हैं मेरे पास बनवाने के लिए, और इस फोन की वजह से उन पर एक बहुत बड़ी मुसीबत आ गई है। वो कौन सी मुसीबत लास्ट में आपको देखने पर पता लग जाएगा। मैंने कस्टमर से पूछा ये फोन खराब कैसे हुआ। कहते हैं बेटा हमारे नाती ने इस पे सुसु कर दिया, तब से ये चलना बंद हो गया। मैंने कहा वाह दादाजी बड़ी जल्दी बता दिए। ये सुनते ही भैया हमने भी फोन से दूरी बना ली और डिस्प्ले को दूर से निकाला और उसके ग्लू को साफ करने लगा। मुझे तो पहले से ही पता था इसका डिस्प्ले खराब है, और देख लो डिस्प्ले लगाते ही फोन हमारा चल पड़ा। दादाजी कहते हैं बेटा अभी मेरे पास तो पैसे भी नहीं है, बच्चा रोने लगा था इसलिए मैं आपके पास आ गया बनवाने। मैंने भी कहा कोई बात नहीं दादाजी।